हाय देयर। सो आज हम लोग बात करने जा रहे हैं साउंड इफेक्ट इन सी। तो सी प्रोग्राम के अंदर हम साउंड इफेक्ट कैसे डाल सकते हैं, हम कैसे साउंड फंक्शन को यूज़ करना है, वो सब मैं इस वीडियो में बताऊंगा। सो सबसे पहले मैंने एक पुलिस सायरन का साउंड इफेक्ट बनाया है, ये रहा उसका कोड। सो साउंड इफेक्ट है तो वॉल्यूम अगर म्यूट कर रखा है तो ऑन कर लीजिए। सो डिड यू लाइक इट? अगर हाँ तो कमेंट करके बताना। सो अब देखते हैं कि साउंड फंक्शन को यूज़ कैसे करना है। यहाँ पे मैंने हेडर फाइल इंक्लूड की है dos.h। ये क्यों की है? क्योंकि मुझे डिले फंक्शन यूज़ करना है। डिले फंक्शन क्या होता है? जो कुछ टाइम लेता है कि इतना डिले के बाद नेक्स्ट लाइन प्ले करेंगे। जैसे गेट ch लेता है, तो अगर कीबोर्ड से हमने क्लिक किया कुछ तब वो आगे की चीज़ करता है। वैसे ही डिले फंक्शन अपने आप ही थोड़ी पॉज लेके और कंटिन्यू करता है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है साउंड फंक्शन है ये। साउंड लगाया है आई पे, आई को 0 से लेकर 1000 तक चलाया है और प्रिंट किया है %d आई, मतलब आई की वैल्यू प्रिंट किया है और डिले 10 लगाया है, यानी 10 टाइम के लिए वो रुक जाएगा। अब 10 एग्जैक्टली 10 सेकेंड्स नहीं है। लगता है ज़्यादा ही लंबा हो गया कोई बात नहीं। अब हम इसमें थोड़ी बहुत चेंजेस करते हैं और आप लोग खुद ट्राई करिए। ये चेंजेस हैं वो एक बार देख लीजिए कैसे चेंजेस करने हैं। कि आई 10 से लेकर 10 इंक्रीमेंट करके मैं चला रहा हूँ। सो कैसे साउंड इफेक्ट आता है। ऐसे ही कई सारे एक्सपेरिमेंट खुद कर सकते हैं, जैसे कुछ मैंने यहाँ पे किए हुए हैं। डिले फंक्शन में टाइम बढ़ा के या फिर आई की वैल्यू में चेंजेस करके हम इफ़ेक्ट्स ला सकते हैं। ये पूरा हिट एंड ट्रायल बेसिस पे होता है, मतलब कुछ ना कुछ चेंजेस करते रहिए और कोई ना कोई साउंड इफेक्ट मिल जाएगा। जैसे 100 से चलाया और फिर देखा कि यहाँ 400 के आसपास ये वाला साउंड आ रहा है, इसे और बढ़ाना है तो डिले को और तेज कर दिया, उस वहाँ तक चलाई लूँ। वैसे ही हिट एंड ट्रायल कर करके मैंने वो सायरन वाला फंक्शन भी बनाया था। क्या ये कोड कुछ मोटर बाइक की आवाज़ की तरह लगा? थोड़ा और चेंज करते हैं। +5 करके देखते हैं। 500 और यहाँ +5। Hope you find it informative. Thank you for watching.